हद से बढ़ जाती हैं जब इंसान की दुश्वारियाँ, तो अमन पसंद भी बगावत की बातें करने लगते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं कुश्ती प्रशिक्षक धर्मदेव सिंह भाटी आज उपस्थित हूँ आप सभी के सामने उत्तर प्रदेश के 450 अंशकालिक खेल प्रशिक्षकों की समस्याओं को लेकर। मैंने शुरू में 2 पंक्तियाँ कही थी, हद से बढ़ जाती है जब इंसान की मजबूरियाँ या दुश्वारियाँ, तो अमन पसंद भी बगावत की बातें करने लगते हैं। दोस्तों, कभी ऐसा भी समय था कि इस खेल विभाग के विरुद्ध एक भी प्रशिक्षक या एक भी व्यक्ति नहीं बोलता था, लेकिन आज खेल विभाग के विरुद्ध बोलने वाले प्रशिक्षकों की संख्या सैकड़ा में है। सैकड़ों में जो खेल प्रशिक्षक हैं वो खेल विभाग के विरुद्ध बोल रहे हैं, और ऐसी स्थिति उत्पन्न की है खेल विभाग के डायरेक्टर डॉक्टर आर.पी. सिंह ने। वे नहीं चाहते कि उत्तर प्रदेश के 450 अंशकालिक खेल प्रशिक्षक सही से जीवन यापन करें या उत्तर प्रदेश के खेल सही से संचालित हों। आज पिछले 25 मार्च 2020 से आज 30 मई हो गई, 30 मई 2021 आ गया, तब से लेकर अब तक उत्तर प्रदेश के 450 अंशकालिक खेल प्रशिक्षक बेरोजगारी का जीवन जी रहे हैं। आज कोरोना महामारी का समय चल रहा है, ऐसे में किसी की पत्नी बीमार है तो किसी के बच्चे बीमार हैं, किसी की माँ बीमार है तो किसी की बहन, किसी का भाई। लेकिन ऐसे समय में पैसों की ज़रूरत होते हुए भी, दवाई की ज़रूरत होते हुए भी अंशकालिक प्रशिक्षक दुश्वारियों का जीवन जी रहे हैं, लेकिन उन्हें दवाई उपलब्ध नहीं हो रही। इस सब का कारण है सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर आर.पी. सिंह जी, जिन्होंने अपने दंभ में चूर होकर उत्तर प्रदेश के 450 अंशकालिक खेल प्रशिक्षकों को बेरोजगार कर दिया, उनसे उनकी रोजी रोटी छीन ली। और तो और उन्होंने उत्तर प्रदेश के खेलों का भी सर्वनाश कर दिया, बेड़ा गर्क कर दिया। तो मैं कहना चाहूँगा उत्तर प्रदेश खेल निदेशालय में बैठे डॉक्टर आर.पी. सिंह जी से कि वे समय रहते चेतें और उत्तर प्रदेश के 450 अंशकालिक खेल प्रशिक्षकों को उनका रुका हुआ मानदेय दिलाने की कृपा करें और उन्हें जल्दी से जल्दी उनकी नियुक्ति करें। दोस्तों, बहुत बड़ा प्रदेश है उत्तर प्रदेश, 23 करोड़ की आबादी वाला प्रदेश, लेकिन खेल के मामले में एक ही व्यक्ति ने उत्तर प्रदेश की बाट लगा रखी है। मैं सभी दोस्तों से आग्रह करना चाहूँगा, खेल प्रेमियों से आग्रह करना चाहूँगा कि हमारी आवाज़ को ज़्यादा से ज़्यादा उठाने की कोशिश करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, ताकि हमारी आवाज़ सरकार के कानों तक पहुँच सके और डायरेक्टर के खिलाफ़ कोई ज़्यादा से ज़्यादा कड़े से कड़ा फैसला सरकार ले। हम सभी प्रशिक्षक बंधु ऐसा चाहते हैं। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।